एक सिविल इंजीनियर का सपना होता है कि वो कंस्ट्रक्शन साइट पे जाए और सीखे कि बिल्डिंग बनती कैसे है। और एक सवाल हमेशा आता है कि इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग एक फाउंडेशन की वजह से कैसे खड़ी रहती है। मैं हूँ सिविल इंजीनियर और आज मैं जाने वाला हूँ कॉलेज की तरफ से कंस्ट्रक्शन साइट पे। बस में बैठ के मैं पहुंच गया सीधे सेक्टर 2 पे। वहां से हमने कंप्लीट की अपनी मॉर्निंग वॉक और पहुंच गए खाजीरो पे। यहाँ पे हमारी पहली कंस्ट्रक्शन साइट थी। वहाँ पे हमें थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन मिला, हमें बताया गया सेफ्टी से उतरना है, कंस्ट्रक्शन के सामान इधर उधर पड़े तो ध्यान रखना, और बिल्डिंग की नींव किस तरह से बनती है वो भी बताया गया। और हमें बिल्डिंग के मैप भी दिखाए गए। और इतना ही नहीं, बड़ी बड़ी मशीन को हमने पहली बार इतनी पास से देखा। फिर हमने की थोड़ी सी मस्ती और मैम की गाड़ी में बैठ के दूसरी कंस्ट्रक्शन साइट पे पहुंच गए, जहाँ पे हमें 1 करोड़ 35 लाख के फ्लैट में फ्री में एंट्री कैसे मिली वो बताऊंगा मैं अगले व्लॉग में।